आप ये सोच रहे होंगे कि छिपा साहब इन बच्चों के साथ कहाँ पर खड़े हुए हैं और क्यों खड़े हुए हैं, तो मैं आपको ये बतलाना चाहता हूँ, ये वो बच्चे हैं जो मेरे अतराफ में अगर आप देखेंगे ये जितने भी घर हैं, ये सारे घर जो सैलाब की नज़र हो गए, सैलाब के पानी की नज़र हो गए, इनके घर डूब गए, ये इन बच्चों के घर हैं। तो आज मैं इन बच्चों के साथ यहाँ मौजूद हूँ और ये बच्चे जो है अब अल्हम्दुलिल्लाह छिपा फाउंडेशन की जानिब से कायम की गई खैमा बस्ती में रहते हैं।